बर्ड्स मार्केट आए हैं। कितना प्यारे प्यारे हैं, तो बैठे हैं सब एक ही पिंजरा में। फिंच है, ये सारे फिंच है। ये देखो खरगोश है, ये अकेला है इधर बैठा। हाँ नहीं तो वो शायद बीमार होगा इसलिए उसको अलग कर दी होंगी। हाँ हो सकता है। ये देखा, ये लोग की मस्ती देखा, ये देखा। मम्मा इनका पानी कितना गंदा है देख। हाँ ये छिटकू बहुत पोज दे रहा है। वाइट और ब्लैक है, मिक्स है। ओए कम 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 कम। आजा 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 आजा।